ऐसे इनविजिबल जानवर जिसे आप नहीं देख सकते। लास्ट वाले को तो देखने के लिए चील की निगाह होनी चाहिए। इस लकड़ी पर आपको कुछ नहीं दिख रहा होगा, लेकिन जब ये उसको खाना देता है तो उस पर एक इनविजिबल छिपकली बैठी होती है। नेक्स्ट, इस चीज को देखकर ऐसा लगता है जैसे ये किसी पौधे की पत्ती हो, लेकिन जैसे ये बंदा टच करता है तो वो एक बटरफ्लाई निकलती है। लास्ट वाले को देखने से पहले अगर आप एनिमल्स लवर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में बताना कौन सा जानवर सबसे इनविजिबल लगा। ये समुद्र की गहराई में तैरती हुई मछली आपको दिख रही होगी, बट जैसे ही ये मछली रुकती है तो एकदम से इनविजिबल हो जाती है।